नमस्कार, आदाब, हेलो। मेरा नाम है आशु। जुस्तजू क्या है पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज हम ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की एक गज़ल को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। अल्ताफ़ हुसैन हाली एक पोएट थे, एक प्रोज राइटर भी थे यानी नस्र निगार, और एक क्रिटिक भी थे। इनफैक्ट इनको क्रेडिट दिया जाता है उर्दू क्रिटिसिज्म में, उर्दू लिटरेचर के क्रिटिसिज्म में एक फॉर्म लाने के लिए। और हाली दरअसल मिर्ज़ा गालिब के शागिर्द थे, स्टूडेंट थे, और मिर्ज़ा गालिब ने उन्हें काफ़ी अप्रिशिएट किया था और इनकरेज किया था टू टेक अप लिटरेचर। और he was born in Panipat near Delhi, and he died also in Panipat. He was born in 1837 and he died in 1914. और ये बहुत ज़्यादा वक्त दिल्ली में भी रहे और he really loved Delhi। और इन्होंने गालिब की और सर सैयद अहमद ख़ान की बायोग्राफ़ी भी लिखी है। गालिब की बायोग्राफ़ी का नाम है यादगार गालिब। और हाली इसके लिए भी क्रेडिट किए जाते हैं कि उन्होंने he brought some progressive female oriented discourse in उर्दू लिटरेचर, तो इसके लिए भी उनको क्रेडिट दिया जाता है। और उनकी एक किताब है मजलिसुन निसा, और भी किताबें लिखी हैं उन्होंने फीमेल डिस्कोर्स पे। तो आज हम हाली की एक गज़ल पढ़ेंगे, और जिसका पहला शेर है यानी मतला है। और उससे पहले मैं माफ़ी चाहता हूँ सारे उर्दू दान लोगों से, क्योंकि सच कहूँ तो मुझे गज़ल को पढ़ने का शऊर नहीं, बस मैं कोशिश कर रहा हूँ और उस काम को करने की जिसमें मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आता है, सबसे ज़्यादा लुत्फ़ आता है, यानी गज़ल को पढ़ना। तो एक एक गज़ल को पढ़ेंगे। ये गज़ल थोड़ी लंबी है, इसमें तकरीबन 23 शेर हैं। तो एक एक करके ये गज़ल को पढ़ेंगे एक एक करके शेर को पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो जो पहला शेर है इस गज़ल का वो है, या ऐसा करते हैं पहले 3 शेर एक साथ पढ़ते हैं, फिर वापस जाते हैं एक एक करके। तो पहला शेर है, जीती जी मौत के तुम मुँह में न जाना हरगिज़, दोस्तों दिल न लगाना हरगिज़, इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों की, देखना शेर से आंखें न लड़ाना हरगिज़, हाथ मलने न हो पीरी में अगर हसरत से, तो जवानी में ये रोग न बसाना हरगिज़। तो पहले शेर, जीते जी मौत के तुम मुँह में न जाना हरगिज़, दोस्तों दिल न लगाना हरगिज़। तो इसमें कोई बहुत डिफ़िकल्ट वर्ड्स नहीं है, और इसको बस इसकी म्यूज़िकलिटी बहुत अच्छी है शेर की। तो जीते जी मौत के तुम मुँह में न जाना हरगिज़, दोस्तों दिल न लगाना हरगिज़, इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों की, देखना शेर से आंखें न लड़ाना हरगिज़। तो यहाँ शेर इश्क करने के लिए मना कर रहे हैं, मतलब दूसरे शेर में भी वही थीम कंटिन्यूड है कि इश्क भी, तुम्हारे अंदर जो इश्क है वो भी ताक में बैठा है, ऑगलर्स के, नज़रबाज मतलब ऑगलर्स या जो लोग फ्लर्टियस तरीके से तुम्हारी तरफ देखते हैं उनकी ताक में बैठा है। और ही इज़ वार्निंग कि जैसे शेर से आंखें लड़ाने को मना करते हैं, तो शेर से आंखें न लड़ाना मतलब डोंट गेट इनटू द ट्रैप, डोंट फॉल इनटू इश्क। तो इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों की, देखना शेर से आंखें न लड़ाना हरगिज़, हाथ मलने न हो पीरी में अगर हसरत से, तो जवानी में ये रोग न बसाना हरगिज़। तो कह रहे हैं कि अगर बुढ़ापे में जाके आपको लिमिट नहीं करना और परेशान नहीं होना, तो जवानी में इश्क के चक्कर में मत पड़ना। और अब आगे बढ़ते हैं। जो चौथा शेर है, चौथा, पांचवा और छठा शेर एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो जितने रस्ते थे तेरे हो गए वीरा ए इश्क, आके वीरानों में अब घर न बसाना हरगिज़, कूच सब कर गए दिल्ली से तेरे कद्र शनाश, कद्र यहाँ रह के अब अपनी न गंवाना हरगिज़, तज़किरा दे लिए महरूम का ए दोस्त न छेड़, न सुना जाएगा हमसे ये फसाना हरगिज़। तो जितने रास्ते थे तेरे हो गए वीरा इश्क, तो शायर कह रहा है कि इश्क के जितने भी रास्ते थे वो वीरा हो गए हैं, और अब आके इन वीरा रास्तों में घर न बसाना। तो जितने रास्ते थे तेरे हो गए वीरा इश्क, आके वीरानों में अब घर न बसाना हरगिज़, कूच सब कर गए दिल्ली से तेरे कद्र शनाश। तो जितने भी तेरे कद्र करने वाले थे वो सब दिल्ली छोड़ के जा चुके हैं, दिल्ली से कूच कर गए हैं। कद्र यहाँ रह के, यहाँ रह करके अपनी कद्र मत गंवाना, दिल्ली छोड़ देना। तज़किरा दहली महरूम का ए दोस्त न छेड़, तज़किरा दहली महरूम का ए दोस्त न छेड़ मतलब दिल्ली जो नहीं रही, जब मरहूम हो गई है, मतलब
मरहूम का मतलब जो मर चुकी है, जो ख़त्म हो चुकी है, तो उसकी बातें अब ना छेड़, और हमसे ये फसाना नहीं सुना जाएगा। और आगे बढ़ते हैं। ढूंढता है दिल सोरीदा बहाने मुतरिब, दर्द अंगेज कोई गज़ल न गाना हरगिज़। सोबत अगली मुसव्विर हमें याद आएंगी, कोई दिलचस्प मुरक्का न दिखाना हरगिज़। तो यहाँ शायर दो शेर हमने एक साथ पढ़े। उसमें शायर कहता है कि ढूंढता है दिल सोरीदा बहाने मुतरिब, मतलब जो मुतरिब मतलब गाने वाले को एड्रेस कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो हमारा फ्रेंजीड हार्ट है, तो वो कोई ना कोई बहाना ढूंढ के और दुखी होने की कोशिश करता है, तो कोई भी दर्द भरी गज़ल मत गाना, तो ये उसको कह रहे हैं। और सोबत अगली मुसव्विर हमें याद आएंगी, कोई दिलचस्प मुरक्का न दिखाना हरगिज़। मुसव्विर मतलब जो पेंटर होते हैं उनकी बात हो रही है। तो यहाँ शायर कह रहा है कि मुसव्विर को यानी पेंटर को कह रहा है कि कोई डोंट शो मी एनी इंटरेस्टिंग पेंटिंग दैट विल ऑल्सो मेक मी लेमेंट, तो हमें मेक मी रिमेंबर द पास्ट कंपेनियनशिप और कंपनी आई हैड ऑफ पीपल, तो उसकी बात कर रहा है। और अगले लेके दाग आएगा सीने पे बहुत ऐ सयाह, देख के इस शहर के खंडरों में न जाना हरगिज़। यहाँ शायर कह रहे हैं कि सयाह मतलब ट्रैवलर, तो ट्रैवलर को बोल रहे हैं, ट्रैवलर को एड्रेस कर रहे हैं कि अगर तुम इस शहर के खंडरों में गए तो तुम बहुत सारे ब्लैक मतलब सियाह बहुत सारे दाग लेके आओगे सीने पे, इट विल मेक योर हार्ट बर्न। तो उधर जाके अगर देखोगे तो लेके दाग आएगा सीने पे बहुत ऐसा याद, इस शहर के खंडरों में न जाना हरगिज़। और अगला शेर है चप्पे चप्पे पे है या गौर यकता तय खाक, दफन होगा कहीं इतना न खजाना हरगिज़। तो शायर कह रहा है कि यहाँ चप्पे चप्पे पे एक यूनिक मोती है छुपा हुआ है मिट्टी के नीचे, और इतना सारा खजाना और कहीं नहीं मिलेगा आपको। तो ये सारी बात एक तरह से कह सकते हैं कि दिल्ली के लिए ही हो रही है, और दिल्ली को ही लेमेंटेशन में हो रही है, दिल्ली जो अब ख़त्म हो गई है उसके लिए। तो अगला शेर है, ये मुझे बहुत पसंद है। मिट गए तेरे मिटाने के निशान भी अब तो, ए फलक इससे ज्यादा न मिटाना हरगिज़। तो शायर कह रहा है कि जो मिटाने के निशान हैं भी वो भी मिट गए हैं, तो ए फलक इससे ज्यादा न मिटाना हरगिज़, तो अब इससे ज्यादा मत मिटाना। मिट गए तेरे मिटाने के निशान भी अब तो, ए फलक इससे ज्यादा न मिटाना हरगिज़। वो तो भूले थे हमें, हम भी उन्हें भूल गए, ऐसे बदला है ना बदलेगा ज़माना हरगिज़। तो इश्क में उर्दू शायरी में अमूमन कहते हैं कि महबूब भूल जाता है आशिक को, तो यहाँ कह रहे हैं कि वो तो हमें भूला ही है, हम भी उसे भूल गए, ऐसा ज़माना बदला है। तो ये है। और हमको गर तूने रुलाया तो रुलाया ए चरख, हम पे गैरों को जालिम न हंसाना हरगिज़। तो शायर ये कह रहे हैं कि हमको अगर तूने रुलाया, चरख का मतलब आसमान हो सकता है या टाइम, व्हील ऑफ टाइम हो सकता है, तो उसको एड्रेस करके कह रहे हैं कि अगर हमको तूने रुलाया दैट इज़ फाइन, बट डोंट डू दिस कि गैर लोग भी मुझ पे हंसने लगे। तो हमको अगर तूने रुलाया तो रुलाया है चरख, हम पे गैरों को तो जालिम न हंसाना हरगिज़। और अगले शेर पे चलते हैं। आखिरी दौर में भी तुझको कसम है शाकी, भर के एक जाम न प्यासों को पिलाना हरगिज़। वक्त सोए हैं बहुत जाग के दौर ज़मां, ना अभी नींद के मातों को जगाना हरगिज़। तो शायद आखिरी दौर में भी तुझको कसम है शाकी, मतलब जो आखिरी राउंड चल रहा है ऑफ सर्विंग, तो उसमें भी तुझको कसम है साकी इज़ लाइक बारटेंडर, तो भर के एक जाम न प्यासों को पिलाना हरगिज़। तो डोंट गिव देम अ फुल सर्विंग, जो प्यासे बैठे हैं उनको। तो यही बात है। और अगला शेर जो है, वक्त सोए हैं बहुत जाग के दौर ज़मां, मतलब किस्मत बहुत देर बाद जागने के बाद सोई है और बहुत ज़माने के बाद सोई है, तो अब ना अभी नींद के मातों को जगाना हरगिज़। माते मतलब नींद के जो हैबिट में है या जो नींद में है, उनको अभी जगाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगले शेर पे चलते हैं। कभी ये इल्म हुनर घर था तुम्हारा दिल्ली, हमको भूले हो तो घर भूल न जा रहा हरगिज़। शायरी मर चुकी अब जिंदा न होगी यारो, याद कर करके उसे जी न कुढ़ाना हरगिज़। तो यहाँ शायर कह रहे हैं कि कभी इल्म हुनर मतलब कि ये इल्म वालों का, नॉलेजेबल लोगों का और हुनरमंद लोगों का, आर्टिस्ट का घर था ये दिल्ली। तो अब हमको भूल गए हो तुम, ठीक है, बट इस बात को मत भूल जाना कि ये कभी हुनर का और इल्म का घर था। शायरी मर चुकी अब जिंदा ना होगी यारो, द शायरी, द पोइट्री इज़ फिनिश्ड, और जो द ट्रेडिशन ऑफ पोइट्री इज़ फिनिश्ड हियर, और उसको याद करके जीना कुढ़ाना हरगिज़। कुढ़ाना बहुत ही हिंदी और बहुत ही बातचीत का लफ्ज़ है और यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो
कभी ये इल्म हुनर घर था तुम्हारा दिल्ली, हमको भूले हो तो घर भूल न जाना हरगिज़। शायरी मर चुकी अब जिंदा न होगी यारों, याद कर कर के उसे जीना कुढ़ाना हरगिज़। और अगला शेर है, गालिब व सेफ्ता व नैयरो आज जुर्दा व ज़ौक़, अब दिखाएगा ये शक्लें न ज़माना हरगिज़। मोमिनो अलवी व सहबाई व ममनू के बाद शेर का नाम ना लेगा कोई दाना हरगिज़। तो ये दोनों शेर में गालिब हाली नाम ले रहे हैं, गालिब का, सेफ्ता का, नैयर, जुर्दा और ज़ौक़ का, ये सब उस वक्त के शायर हैं। तो उनके जाने के बाद ये शक्लें अब उनके जैसे टैलेंटेड लोग अब नहीं आएंगे। और मोमिन अलवी, सहबाई और ममनू, इन लोगों के बाद अब कोई शेर का नाम लेने वाला नहीं रहेगा। तो कर दिया मर के यगानों ने यगाना हमको, वरना कोई न था हम में यगाना हरगिज़। तो शायर कह रहे कि सारे जो लोग हैं वो मर गए, चले गए, और जो यूनिक लोग थे, यगानों ने यगाना हमको, मतलब सारे यगानों मतलब ऑल वर यूनिक। तो ये गाना मतलब हमको यूनिक कर दिया सबने मर के, वरना यहाँ पे कोई भी यूनिक नहीं था, सबके अपने सब सारे थे और यूनिकनेस थी, बट कोई जो सारे यूनिक थे और कोई, अब सब मर गए तो मैं अकेला यूनिक रह गया, मतलब इस तरह की बात है। और अगला शेर है, दाग व मजरू को सुन लो फिर इस गुलशन में, ना सुनेगा कोई बुलबुल का तराना हरगिज़। तो हाली कह रहे हैं कि दाग को और मजरू को सुन लो इस गुलशन में, और कोई अब उसके बाद बुलबुल का तराना नहीं सुनेगा। रात आखिर हुई और बज़्म हुई ज़ेर ज़बर, अब न देखोगे कभी लुत्फ़ शबाना हरगिज़। तो शायर कह रहा है कि रातें ख़त्म हो गई, रात की महफ़िलें ख़त्म हो गई, और जो महफ़िलें होती थी वो ज़ेर ज़बर यानी डिस्ट्रॉय हो गई, उल्टी पुल्टी हो गई, और अब न देखोगे कभी लुत्फ़ शबाना हरगिज़। तो अब कभी तुम रात का लुत्फ़ नहीं देखोगे यहाँ पे। बज़्म मातम तो नहीं बज़्म सुकन है हाली, बज़्म मातम तो नहीं बज़्म सुकन है हाली, या मुनासिब नहीं रो रो के हर रुलाना हरगिज़। तो यहाँ शायर कह रहे हैं कि मातम का बज़्म नहीं है, ये शायरी का बज़्म है, गैदरिंग है, और यहाँ मुनासिब नहीं रो रो के रुलाना हरगिज़। तो शायद आगे बढ़ने की भी एक बात है इस शेर में, जैसा मुझे लगता है कि ये मातम का बज़्म नहीं है, ये सुखन का, पोइट्री का बज़्म है, और यहाँ मुनासिब नहीं कि रोते रहना। तो ये बात है, ये बात कही गई है। तो ये थी पूरी एक एक शेर करके पूरी गज़ल। और एक बार मैं कोशिश करता हूँ पूरी गज़ल एक साथ पढ़ने की। जीते जी मौत के तुम मुंह में न जाना हरगिज़, दोस्त तो दिल न लगाना हरगिज़, इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों के, देखना शेर से आंखें न लड़ाना हरगिज़, हाथ मलने न हो पीरी में अगर हसरत से, तो जवानी में ये रोग न बसाना हरगिज़, जितने रस्ते थे तेरे हो गए वीरां इश्क, आके वीरानों में अब घर न बसाना हरगिज़, कूच सब कर गए दिल्ली से तेरे कद्र शनाश, कद्र यहाँ रह के अपनी न गवाना हरगिज़, तज़किरा दहली महरूम का है दोस्त न छेड़, ना सुना जाएगा हमसे ये फसाना हरगिज़, ढूंढता है दिले सोहरीदा बहाने मुतरब, दर्द अंगेज गज़ल कोई न गाना हरगिज़, सोहबतें अगली मुसव्विर हमें याद आएंगी, कोई दिलचस्प मुरक्का न दिखाना हरगिज़, लेके दाग आएगा सीने पे बहुत ऐसा या, देख कर इस शहर के खंडरों में न जाना हरगिज़, चप्पे चप्पे पे हैं गौहरे यकता तहे खाक, दफन होगा कहीं इतना न खजाना हरगिज़, मिट गए तेरे मिटाने के निशां भी अब तो, ए फलक इससे ज़्यादा न मिटाना हरगिज़, वो तो भूले थे हमें हम भी उन्हें भूल गए, ऐसा बदला है न बदलेगा ज़माना हरगिज़, हमको गर तूने रुलाया तो रुलाया है चरख, हम पे गैरों को तो जालिम न हंसाना हरगिज़, आखिरी दौर में भी तुझको कसम है साकी, भर के एक जाम न प्यासों को पिलाना हरगिज़, वक्त सोए हैं बहुत जाग के दौरे ज़मां, ना अभी नींद के मातों को जगाना हरगिज़, कभी ये इल्म हुनर घर था तुम्हारा दिल्ली, हमको भूले हो तो घर भूल न जाना हरगिज़, शायरी मर चुकी अब जिंदा न होगी यारो, याद कर कर के उसे जी न कुढ़ाना हरगिज़, गालिब व सेफ्ता ओ नैयरो जुर्दा व ज़ौक़, अब दिखाएगा ये शक्लें न ज़माना हरगिज़, मोमिनो अलबी व सहबाई व ममनू के बाद शेर का नाम न लेगा कोई दाना हरगिज़, कर दिया मर के यगानों ने यगाना हमको, वरना यहाँ कोई न था हम में यगाना हरगिज़, दाग व मजरू को सुन लो कि फिर इस गुलशन में, ना सुनेगा कोई बुलबुल का तराना हरगिज़, रात आखिर हुई बज़्म हुई ज़ेर ज़बर, अब न देखोगे कभी लुत्फ़ शबाना हरगिज़, बज़्म मातम तो नहीं बज़्म शुकन है हाली, या मुनासिब नहीं रो रो के रुलाना हरगिज़। तो ये थी गज़ल हाली की, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की, और उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी, और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा अगर आप कोई मेरी जो गलतियाँ हों, और शुक्रिया,
धन्यवाद, सी यू सून, और प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स।